नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ, आप अगर टिकटॉक में अपनी खुद की ओरिजिनल साउंड डालना चाहते हैं विद साउंड इफेक्ट के साथ, या फिर आप यूट्यूबर क्रिएटर हैं, आप वीडियो एडिटिंग करते हैं, इसमें आप अपना साउंड इफेक्ट डालना चाहते हैं, तो किस तरह आप अपना वीडियो में साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं वो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ। तो कृपया आप इस वीडियो को पूरा देखें। आइए दोस्तों, मैं आपको मोबाइल में करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में यहाँ सर्च बार में ऑडियो लैब लिखेंगे, ऑडियो लैब। ये देखिए सॉफ्टवेयर आ गया है। ये मैं सॉफ्टवेयर को यहाँ से मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, ऑडियो स्ट्रीम का, मिक्स ऑडियो का, मर्ज ऑडियो का, वॉइस चेंजर का। मुझे जाना है ऐड एसएफएक्स में। तो देखिए ऐड एफएक्स में मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ आपको जितना भी आपका म्यूज़िक फाइल होगा वो सब दिखने लगेगा। मैं यहाँ एक ब्लैंक ऑडियो लेता हूँ जिससे आपको कोई भी आवाज़, कोई भी जो साउंड इफेक्ट हो क्लियर सुनाई दे। तो मैं यहाँ इसको ऐड कर लेता हूँ, फिर प्ले करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब इसमें मैं साउंड इफेक्ट डाल के दिखाता हूँ। बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। बो का, ड्रम का, डक का, एक्सप्लोजन का। तो फाइट सीन डालना है तो उसके हिसाब से भी आप उसके साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। इसमें आपको ढेरों ऑप्शन मिल जाएंगे, और जितना भी इसमें साउंड है इफेक्ट डाला हुआ है उसमें आप कोई भी ले सकते हैं। इसमें आपको कोई कॉपीराइट का प्रॉब्लम नहीं होगा। आप इसमें कोई भी साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, ये बिल्कुल ही फ्री है। इसमें आपको कोई कॉपीराइट का इशू नहीं होगा। आपको इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे साउंड के। ये देखिए, आप चाहे तो यहाँ से किसी भी ऑडियो को फिर से और साउंड इफेक्ट को डिलीट कर सकते हैं जो आपको पसंद नहीं है, तो पर्टिकुलर एरिया से या तो ऐड भी कर सकते हैं। मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। ये देखिए, मैं आपको इसको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं एक ब्लैंक ऑडियो को साउंड इफेक्ट करके आपको दिखा दिया कि आप किस तरह आप अपने हिसाब से ऑडियो में साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। अब यहाँ से आपको ये ऑडियो को मैं सेव करूँगा फाइल को। यहाँ देखिए, ये जो रेड कलर का ऑप्शन है, मैं इसमें यहाँ क्लिक करता हूँ तो यहाँ दो ऑप्शन मिल जाएंगे, वेब और MP3। मैं इसको वेब में सेव कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने सेव कर लिया है। यहाँ से आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए साउंड इफेक्ट मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको, ये सेव हो चुका है। मैं आपको इसको दिखाता हूँ, ये आप कहाँ सेव हुआ है। यहाँ से आपको शेयर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको दिखाता हूँ ये सेव होकर कहाँ गया हो। तो मैं दिखाता हूँ यहाँ बैक करके। तो देखिए नीचे में, सबसे नीचे देखिए आउटपुट लिखा हुआ है। तो मैं इस आउटपुट में जाता हूँ तो यहाँ दिख जाएगा आपको, ये ऐड आ रहा है। मैं इसको स्किप कर देता हूँ। दोस्तों, आप कोई भी साउंड ले सकते हैं, इसमें बिल्कुल ही फ्री है। इसमें कोई कॉपीराइट का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो आप अपने वीडियो में, ऑडियो में तो साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं इसके थ्रू। ये देखिए मैंने इसको स्किप कर दिया। वो फाइल आपको यहाँ दिखेगा आपको।
जी दोस्तों, हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो हमारे कमेंट में लिखें, मैं उसका ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। थैंक यू दोस्तों।